अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बना रही हूँ चिकन स्पाइसी सूप। तो देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। तो मैंने लिया है यहाँ पे 50 ग्राम्स चिकन, एक प्याज बारीक काटा हुआ, 1 टीस्पून काली मिरी, 1 टीस्पून जीरा, 8 से 10 स्लाइस काटा हुआ अदरक, आधा टीस्पून हल्दी, 8 से 10 लहसुन, 1 तेज़पत्ता, सॉल्ट टू टेस्ट। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सूप बनाने के लिए हम सबसे पहले ले लेंगे 2 टेबलस्पून ऑयल। इसमें ऐड करेंगे काली मिरी, उसके बाद ज़ीरा, तेज़पत्ता, अदरक, लहसुन, इन सारे चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अभी इसके बाद ऐड करेंगे प्याज। ये सूप बहुत ही अच्छा लगता है, स्पाइसी सूप है ये। अगर आपको सर्दी ज़ुकाम हो गया होगा तो आप इस सूप को ज़रूर बनाकर पीजिए, ये बहुत ही अच्छा सूप है। प्याज को भी अच्छे से फ्राई कर लीजिए ऑयल में। अभी इसमें ऐड करेंगे हल्दी। हल्दी को भी अच्छे से इसमें भून लेंगे। अभी मैं इसमें ऐड करूंगी सॉल्ट। सॉल्ट आप थोड़ा कम ही मिलाइए, उसके बाद अगर आपको ज़रूरत लगे तो फिर आप थोड़ा सा इसमें ऐड कर लीजिए। अभी इसमें चिकन ऐड करेंगे। चिकन ऐड करके इसे अच्छे से पका लेंगे ताकि कोई भी कच्चा सा स्मेल इस सूप में ना आए। तो इसे अच्छी तरह से पका लीजिए। अभी मैं इसमें ऐड करूंगी 2 ग्लास पानी। पानी को ऐड करने के बाद इसे 5 मिनट के लिए हाई फ्लेम में इसे ढककर पका लीजिए। 5 मिनट के बाद इसमें हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर को ऐड कीजिए। ऐसा करने से आपका जो सूप है वो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो अब इसमें ऐड कर दीजिए ब्लैक पेपर पाउडर और इसे और 5 मिनट के लिए अच्छे से हाई फ्लेम में पका लेंगे। तो तैयार है हमारा ये चिकन सूप। तो सूप बनने के बाद आप इसे छान लीजिए ताकि जो मसाले हैं वो सूप पीते वक्त आपके मुंह पे ना आए, और जो भी चिकन है वो रिटर्न इसमें ऐड कर दीजिए। तो चिकन सूप बनके तैयार है। ये चिकन सूप बहुत ही हेल्दी है, आपके फैमिली को ज़रूर बना के पिलाइएगा। ये बहुत ही हेल्दी सूप है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सूप अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको ये सूप अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को एक बार लाइक कर दीजिए और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। इंशाल्लाह मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। अल्लाह हाफिज़।